और देखिए एक और फ्रंट से बड़ी खबर आ रही है। इजराइल ने जारी किया फिलिस्तीन रॉकेट अटैक का मैप। इजराइल ने मैप में दिखाए फिलिस्तीन के मिस फायर रॉकेट। ये देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो इजराइल की तरफ से मैप जारी किया गया। फिलिस्तीन के 120 से ज्यादा रॉकेट मिस फायर हुए, यह आईडीएफ की तरफ से दावा। आयरन डोम ने भी नाकाम किए कई हमले। तो इजराइल की तरफ से ये जो हमला किया गया, जो मिस फायर किए गए रॉकेट और इन्हें नाकाम भी किया गया, उन्हें मैप के जरिए दिखाया गया। यानी कि एक और फ्रंट पर जो तनाव है बढ़ता हुआ नजर आ रहा है।